रघुबर को माना रे। हे महादेव के महाधनुष अब तो निस्तार करेगा तू, अब तो निस्तार करेगा तू। सीता के प्राण तुझी पर है, तेरा अलंकार करेगा तू। अब कैसे धैर्य धारण करूं, क्योंकि पिताजी ने तो बड़ा भारी प्रण ले लिया और मैंने मन में प्रभु श्री राम जी को मान रखा है। हे महादेव के महाधनुष, अब तुम ही मेरी लाज रखना कि प्रभु श्री रामचंद्र जी के हाथ लगते ही टूट जाना। गणनायक वरदायक देवा, केहू कीन्हू तुम सेवा। बार बार विनती सुनो मोरी, जाप गरुआ अति मोरी। आज दिन के लिए ही आपकी सेवा की थी, बार बार मेरी विनती सुनकर इस धनुष का भारीपन कम कर दीजिए, ताकि प्रभु के हाथ लगते ही यह टूट जाए। उठहु राम भव तापा, मैं कहूँ था सजन के बरितापा। उठो और इस शिव जी के कठिन धनुष को तोड़कर राजा जनक के संताप को मिटा दीजिए। जैसे आपकी आज्ञा होगी। मेरी आज्ञा मानकर तुम पृथ्वी को थामे रहो, क्योंकि प्रभु श्री रामचंद्र जी शिव जी के महान धनुष को तोड़ना चाहते हैं। क्योंकि धनुष के तोड़ने से पृथ्वी डगमगा सकती है, इसलिए मेरी आज्ञा मानकर तुम सावधान हो जाओ। सावधान। प्रभु लोग
के भाई लक्ष्मण परशुराम मत जाओ मर जाओ वीरो, पृथ्वी को खून से लाल करो, ले चलो सिया को छुड़ा करके इन बच्चों को पामाल करो। तीनों तलवारों की बातें, तीनों तलवारों की बातें, धनुष टूटते भंग हुई, अब नीची लाग कर गड़ जाओ, सब शूरवीरता भंग हुई। राम जी को लेकर श्री राम जी का चरण स्पर्श करेंगे। लक्ष्मण जी जो ही माँ जगदम्बा जग जननी मां लगा स्वीकार
मुनिवर को ईश्वर आयुष्मान भव। मुनिवर को राम का प्रणाम। अखंड सौभाग्यवती भव। मुनिराज को लक्ष्मण का प्रणाम स्वीकार हो। आयुष्मान भव। ये यहाँ पर इतनी भीड़ भाड़ क्यों है, और अभी ये शोर कैसा हुआ था? हे मुनिराज, मैंने मेरी पुत्री सीता का स्वयंवर का प्रोग्राम रखा हुआ था, बस इसी बात को लेकर भीड़ भाड़ हो रही है। मुनिवर को राजा का प्रणाम स्वीकार। परशुराम जी को हरि सिंह का प्रणाम स्वीकार हो। आर्यपुरम राजा का प्रणाम स्वीकार हो। अरे ये क्या, धनुष के टुकड़े टुकड़े कर दिए। रे दुष्ट जनक जल्दी बतला, रे दुष्ट जनक जल्दी बतला, ये धनुआ किसने तोड़ा है? इस भरी सभा के बीच में सीता से नाता जोड़ा है। हे राजा जनक, मुझे शीघ्र बता दे कि इस शिव जी के धनुष को किसने तोड़ा है? मुझे जल्दी बता, नहीं तो जहां तक तेरा राज्य है वहां तक की पृथ्वी को उलट पुलट कर दूंगा। इस शिव जी के धनुष को तोड़ने वाला कोई एक आपका ही दास होगा। क्या आज्ञा है, आप मुझसे कहिए। सुनो राम जय शिव धनु तोरा, सुनो राम जय शिव धनु तोरा, सहस्त्र भाव सम सोरिप मोरा। हे राम, जिसने भी शिव जी के धनुष को तोड़ा है वो सहस्त्र भाव के समान मेरा शत्रु है, और कोई सभा से अलग हो जाए अन्यथा सारे राजा मारे जाएंगे। बहु धन ही तो लड़िका अनेकों धनुष तोड़े हैं, परंतु आपने कभी ऐसा क्रोध नहीं किया। फिर आपको एक पुराने धनुष से इतना मोह क्यों है? रे नृप बालक ताल बस, रे नृप बालक ताल बस, बोलत कोई तुम्हार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु, विधि सकल संसार। अरे वो राजा के बालक, क्या तेरा काल आ गया है जो तू जिह्वा संभाल कर नहीं बोलता? अरे ये शिव जी का धनुष है, शिव जी का, इसे सारा संसार जानता है। क्या तू इसे साधारण धनुष के समान समझता है? काछतिलाभ जून धनु तोरे,
परशुराम जी, प्रभु श्री रामचंद्र जी ने तो इसे नया जानकर हाथ लगाया ही था। जिसने ही यह टूट गया तो प्रभु श्री रामचंद्र जी का क्या दोष है? बालक बोली बनो नहीं कोई, बालक बोली बनो नहीं कोई, केवल मुनि जड़ जाओ नहीं कोई, बाल ब्रह्मचारी अति कोई, विश्व विदित क्षत्रिय कुल द्रोही, भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, भुजबल भूमि भूप बिनु कीनी, विपुल भार मही देवन दीनी, सहस भाव मुझ छेदन हारा, परुष विरोध की महीप कुमारा। अरे मूर्ख, मैं तुझे बालक जानकर नहीं मारता, तू मुझे मुनि मत जान। मैं क्रोधी, बाल ब्रह्मचारी और क्षत्रिय कुल, इस बात को सारा संसार जानता है कि मैंने कितनी ही बार अपनी भुजाओं के बल से इस पृथ्वी को राजाओं से रहित करके ब्राह्मणों को दे दिया है। अरे हो राजकुमार, ये सहस्त्र भाव की भुजाओं को काटने वाला परसा है, इसकी ओर तो देख। पुनि पुनि मोहि दिखाव कुठारू, चाहत उड़ावन फूक पहाड़ू, यहाँ को बड़ बतिया को नाही, चौतर झनी दे खत मुरझाही। हे परशुराम जी, आप बार बार परसा दिखाकर भूख से पहाड़ उड़ाना चाहते हो। यहाँ कोई छुई मुई का पौधा नहीं है जो दर्जनी उंगली को देखते ही मुर्दा जाए। मैं प्रभु वरिष्ठ समझकर जनेऊ को देखकर क्रोध को रोककर सह लेता हूँ, क्योंकि हमारे कुल में देवता, ब्राह्मण, गोमाता और देवताओं के भक्तों पर वार नहीं किया जा सकता। आप हमें मारे तो भी आपके पैर ही पड़ना चाहिए। आप धनुष बाण और कुठाऊ तो व्यर्थ ही धारण करते हो। कौशिक सुनहु मंद यह बालक, कौशिक सुनहु मंद यह बालक, कुटिल काल वश निज कुल घालक, भानु अंसिरा केश कलंकु, निपट निरंकुश अबुध असंकु। हे विश्वामित्र सुनो, अरे ये बालक ये सूर्य वंश रूपी कलंक, अपने मुंह तुम आपनी करनी, अपने मुंह तुम आपनी करनी, भार अनेक भांति बहु भरनी, वीर प्रति तुम धीर अछोवा, तारी दे दिन भाव ही शोभा। हे परशुराम जी, आप वीरता के व्रत को धारण करने वाले अपने मुंह से गाली देते शोभा नहीं पाते। अब जनी देही दोष मोहि लोगु, अब जनी देही दोष मोहि बालक पद जोगु, बाल बिलो की बहुत में बाचा, अब यह मरनिहार बात साचा। अब हे लोगों, मुझे दोष मत देना, क्योंकि ये बालक सचमुच मारे जाए। बच्चे तुम दोष को नहीं देखते। प्रभुवरु परसु दिखावहु मोहि, प्रभुवरु परसु दिखावहु मोहि, विप्र विचारी बचौन नृप द्रोही, द्विज देवता करें के भाड़े, मिले न कवऊ सुभट रन काड़े। हे परशुराम जी, तुम्हें कभी रणधीर और बलवान नहीं मिले। देवता और ब्राह्मण घर में ही बड़े होते हैं। नाथ करहु बालक परिछो, दूध मुख करिय न तो, बाब कछु जाना, ओ की बराबरी करत
इस सीधे और दूध मुहे बच्चे पर क्रोध ना कीजिए। यदि यह आपका कुछ भी प्रभाव जानता तो आपकी बराबरी नहीं करता। घोर शरीर श्याम मनमाही, घोर शरीर श्याम मनमाही, काल कूट निज पै मुख नाही। अरे इस शरीर का गोरा और हृदय का बड़ा काला है। ये विषमुखी है, विषमुखी, दूध मुहा नहीं है। मैं तुम्हारे अनुचर मुनिराया, मैं तुम्हारे अनुचर मुनिराया। हरि हरि बोल। मैं आपका दास हूँ, क्रोध त्याग कर दया कीजिए। खड़े खड़े पैर दुखने लग गए होंगे, बैठ जाइए। बोले राम ही देहि निहोरा, बोले राम ही देहि निहोरा। बचो विचार बंधु लघु तोरा, मनुअलीन तनु सुंदर कैसे, विसरस भरा कनक कटु जैसे। हे राम, मैं इसे तेरा छोटा भाई समझकर बचा रहा हूँ। अरे ये मन का मेला और शरीर का ऐसा सुंदर है जैसे विष के रस से भरा हुआ सोने का घड़ा हो। यूट्यूब पे डाउनलोड कर लीजिए।